लोगों के लाखों लाखों रुपए के कर्जे अदा हो गए इसके जरिए, बड़े बड़े मकसद पूरे हो गए इसके जरिए। दो खास वक्त हैं, सुबह को फजर की नमाज जब पढ़ते हैं, फजर की सुन्नत और फ़र्ज़ के बीच में इसको पढ़ सकते हैं, या फिर असर मगरिब के दरमियान में पढ़ सकते हैं। पढ़ने का तरीका ये समझिएगा, सबसे पहले शुरुआत में एक बार दुरूद पाक पढ़ें जो भी आपको याद है, उसके बाद सूरह फातिहा यानी अलहम्दु शरीफ 41 मरतबा पढ़िएगा और आखिर में एक बार दुरूद पाक पढ़ दीजिएगा। जिस भी मकसद के लिए पढ़ रहे हैं उस मकसद को अपने दिल में रखिएगा और जैसे ही वजीफ़ा मुकम्मल हो जाए उस मकसद के लिए अल्लाह से दुआ कर लीजिएगा। यकीन जानिएगा आपके हाथ जिस मकसद के लिए भी उठेंगे